বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, আসসালামু আলাইকুম। কেমন আছেন সবাই? আশা করি আপনারা সবাই ভালো আছেন। तो गाइज आ चुके हैं वापस एक और बहुत ही जबरदस्त वीडियो के साथ। जैसा कि पहले हमने देखा था, पद्मा ब्रिज का इफ्तिताह हो चुका है और इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात हमें जो अच्छी लगी है, जो मुल्क तरक्की करते हैं उनकी असल वजह ये होती है कि उनकी जो थी शेख हसीना वाजिद, उन्होंने अपने हाथों से टूल प्लाजा खुद अदा किया। यार हमने थोड़ी सी वीडियो देखी और उसका टाइटल पढ़ा, टाइटल भी उसने यही दिया हुआ है कि शेख हसीना वाजिद ने अपने हाथों से टूल प्लाजा दिया। तो यार ये बहुत अच्छी बात है, नहीं तो बंदा एक समझता कि यार मैं मिनिस्टर हूँ, एक मेरे पास अच्छी पोस्ट है, मुझे सब सलाम करेंगे, मैं तो वैसे भी गुजर जाऊँगी। पर नहीं, उन्होंने रुक कर टूल प्लाजा अदा किया, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जैसा कानून बाकी सब आवाम के लिए, वैसा कानून मेरे लिए भी है, क्योंकि मैं भी इंसान हूँ, वो लोग भी वैसे ही बराबर। उन्होंने अपने आप को अपने जो लोग हैं उनके बराबर रखा है। तो देखते हैं आज की वीडियो, शेख हसीना वाजिद ने और क्या क्या किया है पद्मा ब्रिज पे। ছোট একটা অংশে সেই নদী ভাঙনের শিকার হয়েছে, ফলে এই নদীর অনুশাসন যে কত চ্যালেঞ্জিং সেটা আসলে যারা কর্মরত তারা বিভিন্ন সময় বলার চেষ্টা করেছেন। সাফা তো যুক্ত আছেন নিশ্চয়ই। সাফা, পরিস্থিতির এই যে পরিবর্তন, এই প্রতিকূলতা, ও अपने हाथों से আমরা সাফার কাছ থেকে শুনবো। তবে দর্শক আপনারা দেখতে পাচ্ছেন নিশ্চয়ই যমুনার পর্দায় প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনাকে বহনকারী গাড়িটি টোল প্লাজা এসে পৌঁছেছে এবং প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা প্রধান সেতুতে এখন তিনি যাত্রা করবেন। এবং আমরা দেখলাম মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নিজ হাতে অর্থ প্রদান করলেন টোলে, এবং যে ফিরতি অর্থ সেটি তিনি গ্রহণ করে টোলের যে কাগজটি, যে টিকিটটি, সেই টিকিটটি তিনি গ্রহণ করেছেন। হাস্যোজ্জ্বল মুখে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী এই টোল প্রদান করে এগিয়ে যাবেন এখন আমাদের স্বপ্নের পদ্মা সেতুর উপর দিয়ে। That was very interesting. The Prime Minister paid the toll herself. টোল বাবদ সেই টোলের রসিদও গ্রহণ করেছেন এবং সেটি একটি আনুষ্ঠানিক প্রক্রিয়া। এর মধ্যে দিয়ে কিন্তু পদ্মা সেতুর টোল গ্রহণ প্রক্রিয়া বলি বা পদ্মা সেতুতে আনুষ্ঠানিকভাবে যান চলাচল বলি সেটি শুরু হয়ে গেছে। অর্থাৎ এখন প্রধানমন্ত্রীর গাড়িবহর যখন আসলে অতিক্রম করবে পদ্মা সেতু, এই স্বপ্নের যে পথ, স্বপ্ন পাড়ি দেওয়ার মতো একটি পথ অতিক্রম করবে। এবং যেটি ধারণা করি যে আপনারা নিশ্চয়ই আমাদের সঙ্গে একই সঙ্গে দেখতে পাবেন, আমাদের এখান থেকে যে দৃষ্টিসীমা তাতে আসলে প্রধানমন্ত্রীর গাড়িবহরের একটা অংশ নিঃসন্দেহে দেখা যাবে। ফলে এই যে যাত্রা এবং এর মধ্য দিয়ে পদ্মা সেতু উদ্বোধনের যে আনুষ্ঠানিকতা সেটিকে আরও নিবিড়ভাবে হয়তো আমরা দেখাতে পারবো আপনাদেরকে। এবং এর মধ্য দিয়ে অন্যান্য সহকর্মীরা যেমনটি বলছিলেন যে যে একটা নতুন দিগন্ত উন্মোচিত হলো, সেটি যোগাযোগের ক্ষেত্রে, সেটি অর্থনৈতিক সমৃদ্ধির ক্ষেত্রে। এবং প্রধানমন্ত্রীর বক্তব্য যদি আপনারা শুনে থাকেন, তিনি বলছিলেন অর্থনীতিবিদরা যদিও বলছেন যে 1.2% জিডিপি প্রবৃদ্ধি পাওয়া যাবে, কিন্তু সেই প্রবৃদ্ধি আসলে প্রান্তিক পর্যায়ে আসলে আরও কয়েক গুণ হবে, যেটা হয়তো অর্থনীতির যেই হিসেবের খাতা তাতে ধরা পড়বে না। কিন্তু এই বিপুল প্রবৃদ্ধি বাংলার জনজীবনকে যে আন্দোলিত করবে সেটি আর বলার অপেক্ষা রাখেন। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন প্রধানমন্ত্রীর গাড়িবহর এগিয়ে চলেছে। सो गाइज ये थी आज की वीडियो। तो यार देखकर बहुत ही खुशी हुई है। ये गाइज देखा जाए तो एक बहुत बड़ा मसला था पद्मा ब्रिज का, क्योंकि वहाँ पर शेर के जो रहने वाले लोग थे ना, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा ही मुश्किलात पेश आ रही थी कि बंदे यार रोज़ाना आना जाना हो, उनके लिए सफ़र का इतना बड़ा मसला था। तो जो ये प्राइम मिनिस्टर की वजह से हल हो चुका है, उनको उन्होंने जैसे सिलहट के लोगों ने सब ने शुक्राने के नफल अदा किए हैं। वो इतना, हमने काफ़ी उनकी वीडियो देखी है, वो ब्रिज के ऊपर आके इतना इंजॉय करते हैं, इतना खुशी महसूस करते हैं। कल भी हमने एक वीडियो देखी थी, पूरी बस में जैसे हाथ उठा उठा के लोग दुआएं मांग रहे हैं कि अल्लाह पाक तेरा शुक्र है, उनकी जैसे दिली मुरादें पूरी हो गई हैं। तो उस्मान से पूछते हैं, उस्मान को ये वीडियो कैसे लगी? जी वाकई बहुत अच्छी बात है बांग्लादेश के लिए, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उनका जो इतना बड़ा पद्मा ब्रिज था वो बन गया है। काफी अरसे से बन रहा था और कल उसका इफ्तिताह हो गया है, जिसका इफ्तिताह की सदर ने किया है, बहुत अच्छी बात है। जी वाकई, जी का जी गाइस, वाकई ये जो वीडियो थी बहुत ही अच्छी थी। और जिस तरह बताया गया कि शेख हसीना वाजिद जो है, इनके प्रेसिडेंट ने खुद अपने हाथों से वो टूल प्लाजा का टैक्स अदा करके लोगों को ये बताया है कि जो बाकियों के लिए कानून है वो ही मेरे लिए कानून है। और ये एक बहुत ही अच्छी बात होती है जब
अपने मुल्क का सदर इस तरह सोचेगा ना, तो वो ही मुल्क तरक्की करेगा। बिल्कुल। और दूसरी बात ये है कि वाकई वहाँ के रहने वालों के लिए आने जाने का जो मसला था वो हल हो गया, और जिसकी वजह देखा जाए तो ये बहुत ही बड़ा एक प्रोजेक्ट था जो मतलब के कवर हो गया है। तो वाकई वीडियो बहुत अच्छी लगी। आपको कैसी लगी आपने हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। शिस्त थाकन, भालो थाकन।